सो हमारा भी किचन गार्डन बनने को तैयार है और इसमें पौधे लगेंगे। एंड इसमें हमने कुछ बल्ली आर्ट बनाया है बॉल पे ताकि अच्छा लगे। और हमने जो पहले पुराने जो पौधे थे वो सारे पटा दिए। हम दूसरे नए पौधे हम वेजिटेबल्स के लगाएंगे। एंड इसमें कुछ पहले की भिंडी वगैरह के लगे हुए हैं, आप देख सकते हो। ये हमने टेरेस पर ही किचन गार्डन लगाया हुआ है। एंड हम प्रोवाइड भी कराते हैं, जैसे आप लगवाना चाहो तो हम उसको सारा वो दे सकते हैं। आपको अगर इंटरेस्टेड हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें। थैंक यू।